खालसा सृजना दिवस वैसाखी के इस पावन एवं ऐतिहासिक अवसर पर सिख समाज महाराष्ट्र की ओर से समुचि सिख संगत की तरफ से आपको हार्दिक शुभकामनाएं एवं मंगल कामनाएं हम अरदास करते हैं कि वाहगुरु आपको देश एवं राज्य की सेवा के लिए निरंतर शक्ति एवं सफलता प्रदान करें श्री गुरु गोविंद सिंह जी का फरमान है जिन प्रेम कियो तिन ही प्र पायो जिन्होंने सच्चे हृदय से प्रभु के साथ प्रेम किया और वही उस वाहिगुरु को प्राप्त कर सकें और उस वाहिगुरु की जो रचना संसार है उसकी उन्होंने विलक्षण सेवा की है हम इस अवसर पर आपका हृदय से आभार प्रकट करते हैं कि आपने गुरु नानक नाम लेवा संगत की चिंताओं एवं आवश्यकताओं को सदैव महत्व दिया है आपके द्वारा किए गए कार्यों से समाज में साकारात्मक संदेश गया है और समुदाय संदा, के विषय में समुदाय सं, में विश्वास की भावना भी मजबूत हुई है हम आपके निम्नलिखित सराहनीय कार्यों के लिए विशेष धन्यवाद करते हैं 11 सुंदरसी सिख 99 स्मृति का गठन आपने सरकार बनने से पहले किया ए पहली बार देश में होया के 11 मेमोरी सिखां दी एक कमेटी बनाई गई महाराष्ट्र के अंदर अजय इलेक्शनों का एलान नहीं किया गया सी और इलेक्शन दे एलान तो पहला ए एक ਦਾ ਖਾਰਜ ਸ੍ਰੀ ਦਵਿੰਦਰ ਭੱਟ ਨਵੀਸਟੀ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ 11 ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਮਾਰਗਦੰਸ਼ ਜਾਰੀ ਕਰਕੇ ਜੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਹੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਹਿਲ ਕਦਮੀ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਲਪ ਸੰਖਿਆਕ ਜੋਪ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧਤਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਨਵੀ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਦਾ ਸਫਲ ਪੁਨਰਗਠਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਹ ਕਾਰਜੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਮੈਂ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਜੋ ਅਤਿ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਬਿੰਦੂ ਹੈ ਹਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਸਿੰਧੀ ਸਮਾਜ ਕੇ ਲਈ ਪ੍ਰਵਾਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਸੰਪਤੀਆਂ ਆਵਾਸਨੀ व्यवसाय के धार्मिक स्थलों के वैदिकरण हेतु योजना की हम सराहना करते हैं हमारी विनम्र मांग है कि यह योजना सिख हिंदू पंजाबी सिखलीगर एवं अन्य गुरु नानक नाम लेवा बंजारा लुबाणा सभी के प्रवासी समुदायों पर भी लागू की जाए इसके लिए हम आस भी करते हैं कि आप पहल के आधार पर जल्दी कोई निर्णय लेंगे अल्पसंख्यक विभाग विकास विभाग की योजना वर्तमान में मदरसों को प्रति वर्ष दस लाख की सहायता दी जाती है मदरसों के लिए दस लाख की सहायता दी जाती है सरकार की तरफ से हम निवेदन करते हैं कि यही सुविधा गुरु नानक धर्मशालों को लिए प्रदान की जाए जो धार्मिक समाज एवं शैक्षणिक गतिविधियों में सक्रिय रहती है और उनके लिए माली मदद का कोई ना कोई आप इसका हल निकाल के ये योजना उनके लिए भी आप लागू करें हमें विश्वास है कि आपके दूरदर्शी नेतृत्व में उपरोक्त विषयों पर शीघ्र निर्णय लेकर कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी आपके सहयोग से सिख समाज और महाराष्ट्र सरकार के बीच के रिश्ते और अधिक मजबूत होंगे सो ये संखेप दु बेन सन जो अज दिया अज दे पत्थर द्वारा इन्हों पौंपे और आस भी करते हैं कि मुख्यमंत्री साहब इन्हों विषयों के उ जल्दी निर्णय लेके फैसला करेंगे तो अच्छे दे समागम के जिन्हें भी जो, जिमें गणेश नायक जी प्रशांत ठाकुर जी और इसको तो अलावा मंदा मात्रे माता जी आए हैं और इस तरह सरदार मनकीत सिंह जी बल सरदार जसपाल सिंह जी सिद्धू चेयरमैन सुप्रीम सिख कौंसल मुंबई ਸਰਕਾਰ ਚਰਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਅਲਪ ਸੰਖਿਆ ਬੋਰਡ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹਨ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨਵੀਂ ਮੁੰਬਈ ਮੁੰਬਈ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਤਵਾਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਸਰਪਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿੱਧੂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ